सो आज हम कवर करेंगे सेफ्टी साइंस। सेफ्टी साइन में अगर आप कहीं पे देखते हैं कि रेड क्रॉस है एंड उसमें डायगोनल एक बार है, सो इट मीन्स इट इज़ टोटली प्रोहिबिटेड, मीन्स यू कैन नॉट डू एट साइट. If something is blue in the circle, like you have to wear the safety protection, eye glasses or ear plugs or safety helmet, so this will be the blue sign. If something is in the blue, it is mandatory at site you have to be do. In if you see something in the yellow in the triangle shape, so there will be some danger or some kind of warning, like there is the heavy equipment. Signs inside the shape can be different, but अगर येलो साइन है तो उसका मतलब है कि वहाँ पे आपको ये वार्निंग है. वार्निंग किसी भी तरीके का हो सकता है, लाइक कहीं पे आग वाला मटेरियल रखा है या हैवी इक्विपमेंट्स रखे हैं या वहाँ पे वाटर लीकेज है, एनी काइंड ऑफ थिंग्स. एंड इफ समथिंग इज सीइंग इन द स्क्वायर शेप और रेक्टेंगल शेप इन द ग्रीन कलर, इट मीन्स दिस इज द इंफॉर्मेशन फॉर द सेफ कंडीशन. मीन्स अगर आपको भागना है, कहीं किसी बिल्डिंग से बाहर निकलना है या सपोज टू भी कहीं पे हैंडल ओपन करना है बाहर भागने के लिए या अप स्टेयर पे जाने के लिए या कुछ स्टार्ट करना है उसके लिए, सो वहाँ पे आपको रेक्टेंगल शेप में ग्रीन कलर दिखेगा. अगर कुछ चीज़ स्क्वायर में दिख रहा है, सो दैट इज़ अ डेंजर इन अ रेड कलर इफ़ इट इज़. लाइक कहीं पे फायर सिलेंडर हो सकता है रखा हुआ, या कहीं पे फायर होज ड्रिल कैबिनेट हो सकता है, या कहीं पे मैनुअल कॉल पॉइंट हो सकता है, या कहीं पे डू नॉट टच हो सकता है, इलेक्ट्रिक एंड एनी कंडीशंस. सो ये सारी चीज़ें रेड कलर में आपको दिखेंगी. दीज आर सम एग्जांपल्स जो आपको मैंने बताया है, उनके सारे एग्जांपल्स हैं. आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि लाइक ग्रीन में फर्स्ट एड किट है या रेड में क्या क्या हो सकता है. यू कैन अंडरस्टैंड एंड टेक दिस स्क्रीनशॉट फ्रॉम हियर.